अस्सलाम वालेकुम। हेलो फ्रेंड्स, चाय पी लो। मजाक कर रहा हूँ वैसे बहुत ठंडी मारी मैंने, लेकिन तो एक मैं रिव्यू सीरीज़ स्टार्ट करने वाला हूँ। मैं जितने भी टेक यूज़ करता हूँ, मतलब टेक से क्या मुराद है, मतलब जितनी भी गेमिंग प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करता हूँ या कर चुका हूँ, मैं उनके ऊपर रिव्यू दूंगा और बताऊंगा भाई कि आपको लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। तो भाई आजकल ना हर बंदे को एक चीज़ चाहिए। हर बंदा, मतलब जिस बंदे से मैं मिलूँ ना, वो बंदा मुझसे ये पूछता है, यार अच्छा और सस्ता कीबोर्ड, मतलब मैकेनिकल कीबोर्ड और सस्ते में करवाओ। अच्छा, मैं मार्केट गया, मैं अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ। मैं मार्केट गया, मैंने बोला यार मुझे ना मैकेनिकल कीबोर्ड चाहिए। उसने बोला ये ले लो। मैं बोला भाई कितने का है? बोल रहा है 4,500-5,000। मैं बोला अल्लाह को मानो यार, थोड़ा सस्ते में दिखाओ। बोल रहा है सस्ते में तो नहीं आएगा। अरे मैंने बोला चलो यार, मैंने छोड़ दिया, मैंने नहीं लिया। मैंने घर आके इंटरनेट वगैरह सर्च किया, पता चला भाई यहाँ तो एक दुकान क्या, मतलब एक ब्रांड है जो सस्ते कीबोर्ड बनाती है, सस्ते कीबोर्ड, माउस और हेडफोन्स बनाती है। जिस तरह मोबाइल कंपनीज़ में रियलमी वगैरह है, तो इसी तरह उसमें एक सस्ता ब्रांड है, मतलब सस्ते से मुराद है मतलब अच्छा और सस्ता ब्रांड है, टिकाऊ ब्रांड है। तो आज मेरे पास एक रिव्यू यूनिट कीबोर्ड है, तो चेक करते हैं। इसका नाम है टी-डैगर लीनियर। अरे पकड़ा भी नहीं जा रहा मुझसे, तो टी-डैगर लीनियर इसका नाम है। इसका कुछ ऐसा डब्बा होता है नन्ना सा। अच्छा, जब ये कीबोर्ड मैंने देखा ना, मतलब इंटरनेट वगैरह पे देखा, मुझे ना लगा कि नन्ना सा कीबोर्ड होगा। और मेरी आदत है कि मैं ना बड़े कीबोर्ड मुझे अच्छे लगते हैं ना, मतलब फैली हुई कीज जिसकी होती हैं, तो मुझे लगा बहुत छोटा कीबोर्ड होगा। अच्छा, तो भाई इसकी अनबॉक्सिंग मैं करता हूँ। पहले ये बता दूँ, मैंने इसकी अनबॉक्सिंग कर चुका हूँ, मैंने निकाल के यूज़ करूँ क्योंकि आपको लोग को रिव्यू देना था। तो इसमें सिर्फ ये एक पर्चा निकलता है, एक ये टी-डैगर वाले शायद जानते हैं कि पर्चा कोई भी नहीं पड़ता, तो फेंको फेंको फेंको। कहाँ गया? फेंक गया, पता नहीं। खैर, कीबोर्ड की तरफ चलते हैं। अच्छा, ये इसका नाम है टी-डैगर लीनियर के नाम से कीबोर्ड, गेमिंग कीबोर्ड। इसके पीछे फीचर्स आपको बता दूं, इसके पीछे फीचर्स लिखे हुए 104 में क्या, मेम्ब्रेन कीज़, 7 कलर्स, बैकलाइट, वाटरप्रूफ डिज़ाइन। अच्छा, वाटरप्रूफ डिज़ाइन मैं आपको आगे बताऊंगा। अच्छा, 19 नॉन कॉन्फ्लिक्ट कीज़। और अच्छा, एक और चीज़ इसमें जो मुझे अच्छी नहीं लगी, वो शायद हो सकता है कुछ लोगों को अच्छी लगे, कुछ लोगों को अच्छी ना लगे, लेकिन पर्सनली मुझे इतनी ख़ास नहीं लगी। इसमें आप एरोस की और WASD की, सिर्फ ये 6-8 कीज़ हैं जो आप चेंज कर सकते हैं। बाकी कीबोर्ड की किसी की को आप चेंज नहीं कर सकते, जो कि मेरे मुताबिक एक थोड़ा ऑफ सीन है। लेकिन आपको दिखाता हूँ भाई क्या सीन है, क्या शशके हैं, क्या सेटलमेंट है इसकी, क्या प्राइस है। अच्छा जी, ये जो कीबोर्ड है ये कुछ ऐसा दिखता है। नीचे से आप देख लें, साइडों से देख लें। खैर, अच्छा, इसका सीन ये है कि इसमें ये इतना बड़ा कीबोर्ड है, ये आप मेरे हाथ से अंदाज़ा लगा लें, ये 2 बालिश का कीबोर्ड है मेरे। अच्छा जी, जैसे कि डब्बे के ऊपर लिखा हुआ है कि इसमें 7 कलर्स हैं, तो इसमें ब्लू, रेड, थर्ड है ग्रीन, पर्पल, वॉयलेट है वैसे वो, येलो, ब्लू और वाइट, और जस्ट कोई भी कलर नहीं। तो अच्छा, इसमें 2 मूड्स हैं, एक स्टेबल मूड है और एक ब्रीदिंग मूड है। ये थोड़ा मुझे ऑफ सीन लगा कि सिर्फ 2 मूड्स हैं, तो इसमें ज़्यादा मूड्स हो सकते थे वैसे, जैसे ब्रीदिंग मूड के और स्टडी मूड के अलावा लाइटनिंग मूड वगैरह हो सकता था। इसमें एक और मूड कर देते तो दिल बाग बाग हो जाता हमारा, लेकिन उन्होंने नहीं दिया। अच्छा, तो इसमें एक छोटी सी बुरी चीज़ जो मुझे अच्छी नहीं लगी, वो ये कि इसमें ये जो न्यूमेरिकल की, कैप्स लॉक की और प्रिंट और वो स्क्रीन लॉक की है, वो ग्रीन कलर में ही है सिर्फ। मतलब अगर अब जैसे ये होना चाहिए था, मतलब अगर ये ग्रीन है तो ये ग्रीन है, ये वॉयलेट है तो वो भी वॉयलेट हो, ये येलो है तो वो भी येलो, तो उसमें ना वो अंदर से कुछ हो जाता, मतलब अच्छा लगता, ज़्यादा अच्छी प्रीमियम लुक आ जाती थोड़ी। अच्छा, ये कीबोर्ड है बहुत, मैं कहूँगा बहुरामी राजा जी है। इसमें कॉन्फ्लिक्ट की का जो बोला है, इसमें कॉन्फ्लिक्ट की वाकई में नहीं होती। अगर ये दबाओ तो अगर W पे अगर गलती से हाथ लग गया तो नहीं कोई आपको मसला। रिस्पॉन्स टाइम इसका बहुत अच्छा है, लेकिन इसकी जो बिल्ड क्वालिटी ना, वो
बहुत ज़्यादा मुझे हल्की लगी, इन वेट बहुत हल्की है ये। मतलब मैंने ब्लडी वगैरह के यूज़ करता हूँ, यूज़ कर के किए भी हैं, तो इसकी बिल्ड क्वालिटी मुझे इतनी कोई ख़ास नहीं लगी, लेकिन इसका वेट बढ़ सकता था। और ये पीछे से कुछ ऐसा दिखता है, आपको दिखा दूँ, ये साफ़ सुथरा चिकन पीस, माफिट चिकन पीस हुआ है। और जहाँ तक मैंने आपको उसका बताया था कि वाटरप्रूफ का, आपको मैंने बोला था कि मैं आपको बाद में बताऊँगा। इसके ऊपर मुझसे गलती से ना मस्त पानी का एक गिलास गिर गया था, पानी पानी हो गया था। इसको मैंने सुखाया, फुल ऑन हेयर ड्रायर शायर मारा और ये चल पड़ा। तो ये वाटरप्रूफ है, मतलब पानी वानी शायद बाहर से निकल जाता है इसका, जो ये दो पीले वो हैं, निकल जाता है पानी यहाँ से। तो ये अच्छा सीन है इसका। तो जिन लोगों की शिकायत होती है कि हम लोगों को एक अच्छा कीबोर्ड चाहिए, अच्छा पेरिफेरल चाहिए गेमिंग के लिए, और मैकेनिकल हो ऊपर से वो, और सस्ता भी हो, तो जैसा कि आप लोग को भी पता होगा, मुझे भी पता है ये चीज़, कि एक नॉर्मल एक एवरेज कीबोर्ड 2000 से लेकर 3500 के आसपास होता है। मतलब एक आपकी रेंज, मतलब एक गेमर जो होता है, जिसको कीबोर्ड लेना होता है, उसकी रेंज होती है 3500 तक की। और 3500 में मार्केट में बहुत कम कीबोर्ड्स हैं, जिसमें से एक ये है। मैंने इसको लिया था 3250 में, और इसने मुझे लिटरली सेटिस्फाई किया, बहुत ज़्यादा सेटिस्फाई किया है। तो मैं प्रिफर करूँगा आप लोगों को कि है ये एक रिव्यू यूनिट, मैं इसको परमानेंट नहीं रख रहा, इसको मैं चेंज करूँगा, लेकिन एज अ रिव्यू यूनिट चला सकता हूँ मैं। तो इसमें सिर्फ 2-3 ही चीज़ें हैं जो मुझे अच्छी नहीं लगी। एक तो बॉडी वेट कम है, और एक सारी कीज़ चेंज नहीं कर सकते, और तीसरी एक छोटी सी चीज़ है, वो कुछ लोगों को शायद पसंद आए ना पसंद आए, कि कीज़ आप सारी चेंज नहीं कर सकते भाई 8 कीज़ के। तो मेरा मशवरा है, आपको लेना चाहिए, आपको ज़रूर लेना चाहिए। जिनका बजट थोड़ा कम है, तो उनके लिए ये कीबोर्ड मैं रिकमेंड करता हूँ। मैं जो बोलता है ना मुझे कि सस्ते में कीबोर्ड करवाओ, तो मैं इसको यही वाला T-Dagger लीनियर ही रिकमेंड करता हूँ। तो अगर आप लोग को थोड़ी तो सी भी ना हेल्प हुई हो ना मेरे इस रिव्यू डालने से, तो एक सब्सक्राइब मार दो, और एक सच्ची बात है लाइक मार दो। तो मैं ना एक गोल्ड लीफ करवा दूँगा, मैं वाकई में, मैं मजाक नहीं कर रहा, मैं वाकई में करवा दूँगा। एक गोल्ड लीफ कर दो, एक लाइक मेरे लिए।